तो फ्रेंड गाड़ी है Hyundai एसेंट ओल्ड वाली 2012 मॉडल। और इस गाड़ी में प्रॉब्लम है मिसिंग पटाखे की, और ये कई जगह गाड़ी चेक भी हो चुकी है और हल्की सी ओवरहीट की प्रॉब्लम भी है। तो दोनों चीज़ों को प्रॉब्लमों को ख़त्म करते हैं। तो मैं दिखाऊंगा किस किस जगह प्रॉब्लम है। तो ये देख सकते हो इसके जो प्लग थे वो 2 से 3 शॉर्ट थे प्लग, और एक तो बिल्कुल ही शॉर्ट था। और जो गाड़ी गर्म होने की प्रॉब्लम है वो एल्बो की और रेडिएटर चौक है। तो हम इसमें लगाने वाले हैं जैनमन चारों लीड प्लग वायर Hyundai की जैनमन, और 4 प्लग NGK के ओरिजिनल, और 2 लीटर कूलेंट गिरेंगे रेडिएटर सफाई होने के बाद। तो ये आज हमारा प्रोसीजर है और मैं गाड़ी आपको स्टार्ट करके दिखाऊंगा और सारी इसकी इंजन की सफाई करेंगे। जो जो लीकेज है वो लीकेजों को बंद करेंगे और गाड़ी बना दूंगा भाई गोली। तो ये चारों लीड हमारी आ चुकी हैं Hyundai की जैनमन। तकरीबन 1400-1500 रुपये के करीब में 4 लीड बैठती हैं। और ये टेपिट कवर की न्यू पैकिंग लगाएंगे। टेपिट कवर पूरा हीट हो गया था, इसका जल गया था मतलब। तो ये हमने पूरा ग्लैंडर से इकसार करा है, पूरी इसकी जो लेयर है वो पूरी प्रॉपर तरीके से बनाई है। और अब ये लीक नहीं होगा, काफ़ी टाइम लो लीक नहीं होगा, तो गाड़ी पहले ओवर हीट हो रही थी, उस वजह से ये हीट हो गया था। तो गाड़ी देख सकते हो फ्रेंड, ओके की रिपोर्ट हो चुकी है।